हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? बताइएगा ज़रूर। तो दोस्तों, ये जो आप वादियाँ देख रहे हैं ये है शिमला की वादियाँ। तो सोचा मैंने क्यों ना आपको ये ब्लॉग बनाया जाए। तो दोस्तों बने रहिएगा मेरे साथ। तो दोस्तों हम चलते हैं टनल की ओर। तो दोस्तों ये जो आप टनल देख रहे हैं ये है लोअर बाजार से लक्कड़ बाजार की ओर। तो दोस्तों ये बहुत ही बड़ा टनल है और इसमें टू वे है। एक साइड से जा रहे हैं और एक साइड से आ रहे हैं। तो दोस्तों इसमें लाइट्स भी है और बहुत अच्छा इंतज़ाम हुआ है इसमें। तो दोस्तों बने रहिएगा मेरे साथ। तो दोस्तों ये देखो, ये है टनल। तो दोस्तों इस टनल की एक खासियत है कि ये हमें जल्दी से तिब्बतन मार्केट में पहुंचा देता है, जो कि लक्कड़ बाजार के बस स्टैंड के पास है। तो दोस्तों इसमें टाइम लगता है 1 या 2 मिनट। अगर आप फास्ट चलते हो तो आप जल्दी पहुंच जाते हो, वैसे अगर आप स्लोली स्लोली चलते हो तो आपको 1 या 2 मिनट लग जाते हैं इसमें अंदर आने के लिए। वैसे बहुत ही अच्छी टनल है। तो दोस्तों इस टनल में एक और ख़ासियत है कि इसमें ज़्यादा क्राउडेड नहीं होती है। तो इसके चलते भी यहाँ से बहुत अच्छा है जाने के लिए। और ये देखो दोस्तों, वैसे कम ही लोग हैं, टू वे है, तो बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है और जल्दी पहुँच जाते हैं। तो दोस्तों जो आगे मार्केट आएगी उसका नाम है तिब्बतन मार्केट। तो दोस्तों उसका भी मैं ब्लॉग बनाऊंगा। अगर आपको वो ब्लॉग देखना है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको उसका ब्लॉग भी देखना है, तो मैं उसका ब्लॉग भी बनाऊंगा आपके लिए। बहुत अच्छी मार्केट है वैसे, और यहाँ पे सब कुछ मिलता है आपको उस मार्केट में, ईटिंग से लेकर क्लॉथिंग एवरीथिंग। तो दोस्तों अब हम पहुँचने वाले हैं तिब्बतन मार्केट। ये देखो दोस्तों, पहुँच गए हम तिब्बतन मार्केट। तो दोस्तों आप बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये टनल। वैसे बहुत अच्छी थी, ठंडी थी, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। रिज पर आए और वाटर फाउंटेन ना देखे तो क्या देखा। तो दोस्तों यहाँ पे है वाटर फाउंटेन्स। और ये देखो दोस्तों, अकॉर्डिंग टू जैसे कि सॉन्ग लग रहा है उसी के अकॉर्डिंग ये फाउंटेन्स, वाटर फाउंटेन हो रही है। ये देखो कितनी अच्छी डिज़ाइंस है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इसमें मैंने खुद बताया है। ये देखो कैसे वाटर ऊपर को जा रहा है और नीचे आ रहा है, जैसे जैसे गोले में भी वाटर फाउंटेन कर रहे हैं। देखो ये है वाटर फाउंटेन्स इन शिमला। तो दोस्तों वाटर फाउंटेन मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, लाइक कमेंट से जरूर कीजिएगा। ये है वाटर फाउंटेन्स। वाटर फाउंटेन मीन्स डांसिंग ऑफ वाटर, कि जैसे सॉन्ग लगता है उसी के ही अकॉर्डिंग ये डांस करते हैं। फाउंटेन्स ऊपर को बनते हैं वाटर के। ये देखो, वैसे यहाँ पे जो सॉन्ग लगा था वो लगा था सलमान खान की मूवी का जय हो, जय हो भी, और वो चक दे इंडिया का भी लगा था। तो वो सॉन्ग लगा था आई थिंक यहाँ पे। और ये देखो कितना सुंदर व्यू, और सभी लोग यहाँ पे इस वाटर फाउंटेन के पास फोटो क्लिक कर रहे थे, वीडियोस बना रहे थे, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा लग रहा था देखने को। ये देखो दोस्तों कितना सुंदर लग रहा है ये, व्हाट अ ब्यूटीफुल।
ये देखो दोस्तों, यहाँ पे ये देखो, वाओ दैट्स सो ब्यूटीफुल। तो दोस्तों ये था कुछ रिज का नज़ारा, मैं आपको इसको बता रहा हूँ, और तिरंगा लहरा रहा है हमारा, इतना प्यारा लग रहा है। तो मैंने सोचा कि हमने इसको कैप्चर किया जाए और आपको बताया जाए कि हमारे शिमला रिज पे है तिरंगा हमारा, जो कि हिमाचल की शान है, हिमाचल की ही नहीं ऑल इंडिया की शान। तो दोस्तों यहाँ पे थे हॉर्स। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। थैंक फॉर वॉचिंग माय वीडियो।